whirlpool refrigerator. (265liter) freezer temperature -9.4, refrigerator temperature 2.2. कस्टमर का कंप्लेंट है बॉडी साइड में गर्म क्यों होता है। तो मैंने एक्सप्लेन किया बॉडी गर्म होने का वजह है कंडेंसर है अंदर, और कंपनी ने ये दिया है लिख के। कस्टमर कंप्लेंट ये भी है कि दूध खराब हो रहा है, फट रहा है। तो फटना तो नहीं चाहिए, कूलिंग बराबर है। या तो दूध खराब होने की वजह से फटता रहेगा दूध। 1.8 प्रॉपर कूलिंग। माइनस में नहीं जाना चाहिए। कस्टमर कभी कभी पढ़ता नहीं है क्या लिखा है फ्रिज में, और कंप्लेंट करता है बॉडी गर्म हो रहा है, कभी कभी ठंडा होता है। 1.6 रेफ्रिजरेटर टेम्परेचर है। अब ये कितने पे रखा गया है, हाई पे है, इसको कम करेंगे हम। सब्जी की जगह में कुछ भी दाल चीज़ रखते हैं। रेफ्रिजरेटर ओके है, प्रॉब्लम कस्टमर को समझने में दिक्कत।